जिन लोगों की खांसी है, खांसी बहुत तरह का होता है। एक गले में सुरसुराहट वाली खांसी होती है और वो जल्दी समाप्त नहीं होता है, जिसे कुकुर खांसी भी कहते हैं। लगातार खांसने वाला खांसी, आप जहाँ से मेडिसिन करवा रहे हैं, दवाई करवा रहे हैं, कराते रहें, लेकिन पंसारी के यहाँ से 5 से 10 रुपए का छोटी पीपल ले आए, उसे आग में अच्छे तरीक़े से तवा में भून ले और सुबह और शाम एक पान के पत्ते में एक छोटी पीपल को रखकर अच्छा से धीरे धीरे चबा कर चूसते रहें। ये सुसुराहट वाली खांसी धीरे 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 समाप्त हो जाएगा। ये बहुत ही अचूक औषधि है। थैंक यू।